हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे और एक न्यू वीडियो पर। दोस्तों, अगर आप किसी को भी कॉल करते हैं या फिर कोई भी बंदा आपको कॉल कर रहा है, जब भी आप फ़ोन को रिसीव करते हो तो आपका आवाज़ सामने वाले तक नहीं पहुंच रहा है या फिर उसका आवाज़ आपके पास नहीं आ रहा है, तो इस तरह का प्रॉब्लम अगर आपके फ़ोन पर भी हो रहा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको हार्डवेयर की प्रॉब्लम और सोल्यूशन के बारे में बताऊँगा। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो यहाँ पर आपको कम्प्लीट सोल्यूशन मिल जाएगा कि कैसे आप अपने फ़ोन की हार्डवेयर कॉलिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इस वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। दोस्तों, अपने फ़ोन की कॉलिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फर्स्ट आपको एक काम करना है, अपने फ़ोन से सिम को निकाल दीजिए और उसके बाद आपको एक बार चेक कर लेना होगा कि आपका सिम कितना ज़्यादा पुराना हुआ है। अगर सिम बहुत ज़्यादा पुराना हो चुका है तो आपको कॉलिंग प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाएगा। इसको सॉल्व करने के लिए आपको अपने सिम को अपग्रेड करना होगा। इसके लिए आपको उसी व्यक्ति को साथ में ले जाना होगा जिस भी व्यक्ति के नाम पर सिम है, उनका एक आधार कार्ड और उनको साथ में ले जाना होगा, क्योंकि वहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट देना पड़ेगा। जिस भी कंपनी का आप सिम यूज़ कर रहे हो, लाइक बीएसएनएल, एयरटेल, जियो या फिर वोडाफोन, उसी कंपनी पर चले जाना है जिस भी कंपनी का सिम आप यूज़ कर रहे हो। और स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक फिंगरप्रिंट देना पड़ेगा या फिर जिस भी व्यक्ति के नाम पर सिम है उनको एक फिंगरप्रिंट देना पड़ेगा और आधार कार्ड आपको शो कराना होगा। और उसके बाद आपको एक न्यू सिम कार्ड मिल जाएगा और बाद में आपका जो कॉलिंग प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगा। अगर यहाँ पर सिम बदलने के बाद भी नहीं हो रहा है या फिर आपका सिम बहुत ज़्यादा पुराना नहीं हुआ है तो आपको दूसरा काम ये करना है, एक इरेजर ले लेना है और उसके बाद अपने फ़ोन से सिम को निकाल दीजिए। निकालने के बाद गोल्डन पार्ट पर इरेजर से ऐसे क्लीन कर देना है। जैसे ही आप क्लीन करेंगे तो आप फिर से लगा के देखिए, किसी को भी कॉल करके अपने फ़ोन की जो कॉलिंग प्रॉब्लम है वो कम्प्लीटली सॉल्व होने का चांसेस 100% रहेगा। ठीक है, तो ये दोनों काम आपको हार्डवेयर प्रॉब्लम है जो मैंने बता दिया है कर देना है। और उसके बाद ये दोनों काम से अगर नहीं हो रहा है तो एक सेटिंग आपको करना होगा। इसके लिए आपको आ जाना है अपने फ़ोन पर। आने के बाद अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कीजिए। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सिम कार्ड्स एंड मोबाइल नेटवर्क्स का ऑप्शन, तो इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर वही सिम को सिलेक्ट करना होगा जिस भी सिम से आप कॉल्स वगैरह कर रहे हैं। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मोबाइल नेटवर्क्स का, तो इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क, तो इसको डिसेबल कर दीजिए। यहाँ पर आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो आपको ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद थोड़ा सा लॉन्ग टाइम तो यहाँ पर वेट करना होगा, तो आपको पूरी तरह से वेट करना है। कुछ टाइम वेट करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी सारे सिम का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पर वही सिम को सिलेक्ट करना है जिस भी सिम आप यूज़ कर रहे हो, जिस भी कंपनी का। तो मेरा यहाँ पर एयरटेल है, मैं एयरटेल 4G को यहाँ पर सिलेक्ट कर दूंगा और उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क को एनेबल कर देना है। एनेबल करने के बाद आपको कर देना है यहाँ से बैक, अपने फ़ोन को एक बार फ्लाइट मोड ऑन ऑफ कर दीजिए और उसके बाद आप थोड़ा टाइम वेट करके किसी को भी कॉल करके देखिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगा। तो इसी तरह से आप अपने फ़ोन से कॉलिंग प्रॉब्लम को गायब कर सकते हो। कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन आप कमेंट करके ज़रूर बताना और इसी रिलेटेड और भी हेल्पफुल वीडियोस पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।